अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छींकने वाला जवाब में ये कहे, याहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। अल्लाह ताला आपकी रहनुमाई फरमाए और आपके मामलात में इस्लाह करे। किसी का शुक्रिया अगर अदा करना हो तो ये दुआ आप लाजमी पढ़ लें, जज़ाकल्लाहु खैर, जज़ाकल्लाहु खैर। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। प्यारे दोस्तों, इन प्यारी दुआया कलमात को अपने वालिदैन, रिश्तेदारों और दोस्त भाइयों के साथ शेयर ज़रूर करें। अल्लाह पाक की ज़ात हमें आखिरत की फ़िक्र की तौफ़ीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।